ये मिठू 100 मिठू मिठू बोलो मिठू मिठू बोलो और ये देखो मिठू मिठू क्या हुआ मिठू नीनी आई है 1 लाख रोजी नीनी आई है रोजी 4 5 5 गाइस वो देखो रोजी अभी को क्या हुआ गाइस रोजी अभी को नीनी आ गई लगता है पापा रोजी अभी को सैड लग रहा है फॉर रोजी अभी हाँ शी सेड रोजी क्या हुआ गाइस रोजी क्या हुआ आपको उसको हंग्री क्या है हाँ इसको भूख तो नहीं लगी भूख लगी हमने है। तो उसका खाना रखा हुआ है लेकिन उसको नहीं पता नीचे कैसे आना है हाँ आज वो खुद नीचे आई है उसको नहीं पता आपकी गोदी से नीचे कैसे आना उसको लग रहा है अगर मैं नीचे आऊँ तो मैं गिर जाऊंगी तो सोच रही है को बता रही है मैं कैसे नीचे आऊँ ना यू आर राइट ऋषा और आपको नहीं रही साड़ी ओके रोजी चलो फिर सो जा मिठू को नीनी आई है प्यारे मिठू को नीनी आई है मेरे प्यारे मिठू को नीनी आई है रोजी पैरट को नीनी आई है रोजी पैरट ने रेस्ट करना है रोजी पैरट गुड बेबी है चलो गुड बेबी सो जा गुड बाय कर दो सबको गुड बाय